ਕਹਿੰਦਾ ਜਰਨੈਲ ਮਾਊ ਸ਼ੇਰ ਗਿੱਲ ਉੱਠ ਉਹ ਬੁੱਲਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਜਰਨੈਲ ਮਾਊ ਸ਼ੇਰ ਗਿੱਲ ਉੱਠ ਉਹ ਬੁੱਲਿਆ ਕਬਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਉਹ ਬੁੱਲਿਆ ਬੜਾ ਆਰਾਮ ਕਰ ਲਿਆ ਵੇ ਖੋਲ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਚਲਾ ਕਲਮ ਲੋੜ ਤੇਰੀ ਆਈ ਹੋਵੇ ਲੋੜ ਤੇਰੀ ਆਈ ਹੋਵੇ ਆ ਜਾ ਬੁੱਲਿਆ ਅੰਨੇ ਵੇਖਿਆ ਆ ਜਾ ਬੁੱਲਿਆ ਅੰਨੇ ਵੇਖਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬਾਂ ਦੀ ਮੰਜ਼ੀਲਾਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਹੇਠ ਕੁਚਲੀਆਂ ਉਹੀਓ ਬਣ ਗਏ ਨੇ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬਾਂ ਵੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਜ਼ਮ ਸੁਣੀ ਕਹਿੰਦਾ ਜਰਨੈਲ ਮਾਓ ਸ਼ੇਰ ਗਿੱਲ ਉੱਠੋ ਬੁੱਲਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਹੁਣ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ ਬਣਾਉਣ ਆਏ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਇਹ ਕੀ ਜਾਣਨ ਜਿਹਨਾਂ ਸੈਂਕੜੇ ਸੀਸ ਨਵਾਏ ਨੇ ਇਹ ਉਸੇ ਦੀਆਂ ਕੁਝ ਲਾਈਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਕੇ ਹਟੇ ਹੁਣ ਤੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਣੀ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵਟਸਐਪ ਤੇ ਭੇਜੀ ਵੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਕਦਮ ਉਤਸੁਕਤਾ ਹੋਈ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਕਿਸਨੇ ਲਿਖੀ ਹੈ ਇਹ ਮਾਓ ਸ਼ੇਰ ਗਿੱਲ ਕੌਣ ਹੈ ਜਰਨੈਲ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਮੈਂ ਪਤਾ ਕੀਤਾ ਬਾਅਦ ਚ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਉਤਸੁਕਤਾ ਹੋਈ ਕਿ ਐਡੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੀ ਨਜ਼ਾਕਤ ਨੂੰ ਪਛਾਣਦੇ ਹੋਏ ਲਿਖੀ ਹੈ ਨਜ਼ਮ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਉਹ ਹਸਤੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਦਰਦ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਚ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਉਸ ਦੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਰੂਬਰੂ ਕਰਾਉਣ ਲੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਜਨਰਲ ਟੀ ਐਸ ਸ਼ੇਰ ਗਿੱਲ ਸਾਬਕਾ ਫੌਜੀ ਅਫਸਰ ਨੇ ਜਨਰਲ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਵਾਸਤੇ ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ 65 ਦੀਆਂ 71 ਦੀਆਂ ਜੰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੀਤੀ ਆਪਣੀ ਬਹਾਦਰੀ ਦਿਖਾਈ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫੌਜ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਐਂਟੀ ਇਨਸਰਜੈਂਸੀ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ 'ਚ ਨਿਭਾਈਆਂ ਪੰਜਾਬ ਪਬਲਿਕ ਸਰਵਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਵੀ ਰਹੇ ਤੇ ਹੁਣ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੋ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਚਰਚਿਤ ਵੀ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਸੀਨੀਅਰ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਨਿਵੇਕਲੀ ਸਕੀਮ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਗਾਰਡੀਅਨਸ ਆਫ ਗਵਰਨੈਂਸ ਉਹਦੇ ਇਹ ਕਰਤਾ ਧਰਤਾ ਨੇ ਮਤਲਬ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਉਹ ਐਕਟੀਵੇਟ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚਲਾਈ ਇਹੀ ਉਹਦੀ ਮੇਨ ਤੌਰ ਤੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਪੈਟਰਨ ਇਸ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਕੁਦਰਤੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਉਹਦਾ ਪਲਾਨ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਐਗਜੀਕਿਊਟ ਕੀਤਾ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਟਰੀ ਲਿਟਰੇਚਰ ਫੈਸਟੀਵਲ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਇੱਕ ਮੀਲ ਪੱਥਰ ਨਵੇਕਲਾ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਇਸ ਰੀਜਨ ਦਾ ਵੀ ਭਾਰਤ ਦਾ ਵੀ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀਸਪੈਂਟਸ ਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਸ਼ਿਰਕਤ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਇੱਕ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਜਿਹੜਾ ਇਵੈਂਟ ਐਨੂਅਲ ਇਵੈਂਟ ਬਣ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਦੇਖ ਰੇਖ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਉਹਦੇ ਮੁਖੀ ਨੇ ਉਹ ਇਹੀ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਕੇ ਹਟਿਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਜ਼ਮ ਲਿਖੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਜੇ ਵਲਵਲੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤੇ ਨੇ ਉਸੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਨਰਲ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੱਲੇ ਜੀ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਜਨਰਲ ਟੀ ਐਸ ਸ਼ੇਰ ਗਿੱਲ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਮਾਊ ਸ਼ੇਰ ਗਿੱਲ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਮਾਊ ਕੌਣ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਬੱਲੇ ਜੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿਸਮਤ ਦਾ ਖੇਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਹਾਲੇ ਜੰਮਿਆ ਸੀਗਾ ਹਾਂਜੀ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ 2 ਸਾਲ ਵੱਡੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਆਏ ਮੈਨੂੰ ਲਈ ਕਿ ਇਹ ਨਈ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਪੇਟ ਤੇ ਇੱਕ ਉਂਗਲ ਮਾਰੀ ਔਰ ਕਿਹਾ ਮਾਊ ਮਾਊ ਅੱਛਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਪੈ ਗਿਆ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਸੀਗਾ ਨਾ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਸੀ ਪਰ ਨਾ ਤਾਂ ਪੈ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਉਹ ਤੋਂ ਪਿਆ ਉਹ ਤੋਂ ਪਿਆ
अच्छा फिर तुहानू पता जिस तरह चलता है स्कूल दे विच या नैशनल डिफेंस अकैडमी फिर सर्विस दे विच ओही ना चलता है। हाँ जी अच्छा किथे बचपन थोड़ा किथे गुजरिया जी जी बचपन क्योंकि मेरे पिताजी जनरल स्पैरो राजेंद्र सिंह स्पैरो जनरल साहब वो तो बड़े वो पॉलिटिशियन भी सीगे वो पॉलिटिशियन भी रहे। हाँ सीगे हाँ जी सीगे ते उन्हां दे नाल जिथे भी सर्विस होंदी सी उन्हां दी आपा नाल टुरे पर फिर उन्होंने सानू तालीम दे लई स्कूल च पाता बोर्डिंग स्कूल दे विच लॉरेंस स्कूल सनावर। हाँ जी हाँ जी सो उथे और उस तो बाद 3 साल नैशनल डिफेंस अकैडमी फिर इंडियन मिलिट्री अकैडमी और फिर आप फौज च आ गए। पर उस तो पहला जेडे लीडे होंदे ने फौजियां दे वो आप पा ले जो आप नैशनल डिफेंस अकैडमी चले गए सी। अच्छा अच्छा लीडे ने 40 साल बाद आप लाए सन पर एक गल है लीडे बेशक तुसीं ला लो हाँ जी योद्धा जड़ा हुंदा है वो योद्धा रहिंदा है। हाँ जी ते हमेशा कोशिश यही रही है कि रिटायर तो हो गए हैं हाँ जी पर लोदे रहे हैं। हाँ जी ये दसो भी तुसीं ये किस तरह कदों केड़ा वेड़ा सी जदों थानू ये महसूस होया ते थोड़ी ये अंदरों जिहड़ी ये भावना निकली कविता दे रूप च नज़म दे रूप च। देखो जी मैं भी किसान हैगा और पिताजी भी फौज सीगे पर वह भी किसान सीगे जिस तरह पंजाब दे विच सारे किसान ने कोई फौज हैगा कोई किसान हैगा पर किसानी उन्हें दे खून च हैगा। मैं देखा कि इन्होंने मोर्चे लाए हुए ने चुप चाप शोर शराबा बगैर वो अपनी थां ते पहुंच गए सीगे बॉर्डर ते और विचारे उन्होंने कुछ उन्होंने ठंडे पानी छड़े गए टेयर गैस छड़िया गया पर फिर भी वह हिम्मत करके जिन्हें भी बैरीकेड सीगे तोड़ तोड़ के वह पहुंच गया अपनी थां ते ते फिर जवाब ना दे सरकार एक मीटिंग दूजी मीटिंग मैनू ए लग्या कि यह टरका रहे ने और मसला सीगा वड्डा मसला सीगा अपने किसान पेट का क्योंकि उन्होंने पता सीगा कित्थे पीड़ हैगी है क्योंकि जिवें किरे जुत्ती च छोटा जिहा रोड़ा पै जांदा है ते जिहड़ा जुत्ता है उन्हूं पता लगता है कि भाई पीड़ कित्थे वे कित्थे। हाँ जी चीज रिड़क रही सी सारिआं च और मेरे च भी कि भाई सुनो तो सही और सुनो चंगी तरह ऐ नहीं साफ बोल देना कि ऐ नहीं होएगा ते सारा उबल रहा सी कि मेरे विच मेरे ढिड दे विच मेरे दिल दे विच ते मैं क्या कुछ ना कुछ ते अपने जड़ी पढ़ास जिवें कि हुंदी है वह तो मैं कढ लवां और ए कविता ही सी अज कही की थी इस तरीके दे नाल ए पंजाबी इस तरह की कविता पहली बारी लिखी है जां पहला भी कदे जी पहली बारी पंजाबी च लिखी है वैसे अंग्रेजी च मैं अपने बच्चों लिए कई साल तो कुछ ना कुछ लिखद आया उन्होंने बारे उन बच्चे होंगे ने बारे मौसम के बारे अच्छा और लिखता रहा पर पंजाबी दी पहली बारी सी मतलब थोड़ा कवि मन है जज्बात नु अपने नु कविता च जाहर करते रहने पहला। देखो जी गल इस तरह है कि योद्धा जड़ा है ना हाँ जी वो हथियारा नहीं है। अच्छा वो योद्धा और योद्धा बनना आसान नहीं हैगा क्योंकि जब तक तोड़े दिल च हाँ जी बाकी जड़े हैगे ने उन्हां लई प्यार नहीं हैगा हाँ जी तुसी योद्धा नहीं बन सकते और योद्धा बनने लई कई होर चीजां तोड़े च होनी चाहीदियां ने कल्चर दे बारे हो कह लो पोइट्री बारे कह लो हथकला दे बारे कह लो क्योंकि यह सारा कुछ तुहानू अपने जो लोग ने उन्हां कोल नज़दीक लिया हुंदा है क्योंकि कड़ी तो कड़ी समय होवे तुसी लड़ाई च हो और उत्थे
बंब चल रहे ने, तुहाडे ते गोलियां बछर रही ने, उस टाइम पे फर्ज करो तुसी किसी दुश्मन नू गिरफ्तार कर लिया, हाँ जी, योद्धे दे नाते तुहाडा दिल जिहड़ा है साफ होना चाहिए ताकि उन्हें विखाओ कि मैं योद्धा हाँ और आ जा तू इत्थे बह जा जी, चुप कर कोई नहीं तेनू मारू। इस तरीके दे नाल जदों फौजी हुण देखो इंटरनल सिक्योरिटी वगैरह जाते ने उन्हां दा प्यार हुंदा है अपने निवासियां दे नाल जिथे भी हैगे ने, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। कोई या नीफा च हो या जिथे भी मर्जी ते ओह समझदे ने कि भाई यह तो साढ़े बंदे ने सारे हिंदुस्तानी है ने। और वह की मंगते ने वह तो सोचते ने कि यह जड़े बंदे आए ने जड़े फौजी आए ने यह योद्धे ने, हाँ जी, ने कोई गैर काम नहीं करना, इन्होंने सारी जी मंगा ने सुनगे और अगे तक पहुँचाणगे, इन्हों मिलेगी जस्टिस। सो यह सारा कुछ दिल दे विच हुंदा है जे तुसी पक्के योद्धे हैगे हो ते उहदे विच इह वी है कवि चीज है कि तुसी योद्धे दी डेफिनेशन ही बड़ी वाइडर करती है क्योंकि आमतौर ते योद्धे दा मतलब लड़ाकू सिर्फ वी लड़न वाले हुंदे ओए हुंदा ना, पर तुसी उहदी बड़ी करती है वी उहदे अंदर वी जज्बात वी हमदर्दी जस्टिस सारा कुछ हुंदा उहदे च, थोड़ा मतलब इह है ना। बल्ले जी किसी नूं पूछ लिया जे जेड़े लड़ाई च रहे ने, हाँ जी, किन्नी वारी किस टाइम ते किन्ने समय लई उन्होंने दुश्मन वेख्या ये किसी टैंक ते होता है तकरीबन 99% द टाइम कुछ नहीं होता, हाँ जी, बाकी 1% द टाइम विच सारा कुछ होता है, सारा कुछ होता है। सबर तद ही आएगी जे तुसी ठहरे हुए इंसान होवो, हथियारे नहीं योद्धे। ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦੀ ਸਪੈਰੋ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਨਾਮੀ ਹਸਤੀ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਂਗੂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕੀਤੀ ਫੌਜ ਦੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਗੁੜਤੀ ਦਿੱਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਸੌਖ ਦਿੱਤੇ? ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹ ਕਿਸਮਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਈ ਕਿਸਮ ਦੇ ਪਿਓ ਮਿਲਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਹਾਂਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਵਾਰਿਸ ਮਿਲੇ ਸਨ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਹਾਦਰ ਸੀਗੇ ਜੀ, ਔਰ ਦੋ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਹਾਵੀਰ ਚੱਕਰਾ ਜਿੱਤਿਆ ਸੀਗਾ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਅੱਵਲ ਦਰਜੇ ਦੇ ਉਹ ਬਹਾਦਰ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਖੂਬੀ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੇਵਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਸੀਗੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਵੱਲ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇਖੋ ਔਰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੋੜੋ, ਹਾਂਜੀ, ਔਰ ਇਹ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਮਿਲੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਵਾਰਿਸ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਆਈਏ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਾਨ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੈ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੀ ਜਿੱਥੋਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਲਵਲੇ ਉੱਠੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ ਵੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕੁਛ ਦੇਰ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਾਨ ਮੂਵਮੈਂਟ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੈਗੀ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਕਿਹੋ ਜੀ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਜੀ? ਦੇਖੋ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਲੋਕੀ ਸਮਝਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕੜ ਦੁੱਕੜ ਲੋਕੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ, ਔਰ ਮਸਲਾ ਚੁੱਕ ਰਹੇ ਨੇ, ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਮਾਸ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਖਿਆਲ ਹੈਗਾ ਹਾਂਜੀ, ਔਰ ਖਿਆਲ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜੀ, ਖਿਆਲਾਂ ਤੇ ਹੀ ਪੂਰਾ ਆਸਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖਿਆਲ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਫੈਲ ਗਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਸੱਚ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਪਲੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਪੀੜ ਕਿੱਥੇ ਵੇ, ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਨੇ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਕਈਆਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫਾਰਮ ਲਾਸ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਨੇ, ਫਾਰਮਰਸ ਲਈ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਾਵਾ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਬਣਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਾਵਾ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ ਨਾ। ਹਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਬੜੀ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਬੜੀ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ,
कि जिस तरीके दे नाल इन्होंने यह जिहड़े काले कानून ने तीन इन्होंने एकदम छाप दिते वो भी करोना च हुण वेखो ताकि कोई जवाब ना दे सके ऐ लगे कि इन्होंने इसलिए कढ़ता हैगा कि कोई जवाब ना दे सके कोई कट्ठे ना हो सकन ए तो फिर चलाकी है ना और चलाकी वेखो हुण तुसी अमरीका या वैस्ट दे विच जिहड़ी सबसिडीज हैगी ने हर एक फार्मर दे लई आपां मैच नहीं कर सकते जी और अमरीका नूं 70 साल लगे सन जिथे उन्होंने तकरीबन 80% जड़े सीगे किसानी च लगे हुए सीगे वह हुण 2% तक आ गए ने बाकी उधर शिफ्ट कर दे दूसरे पास कारखाने सीगे इंडस्ट्री सीगियां वड्डे शहर सीगे लोकी उत्थे टुर पए साढ़े जड़े हैगे ने तकरीबन 70 करोड़ लोकी किसानी ते जी रहे ने ठीक है किसानी जिहड़े करदे ने ओह तकरीबन हैगे ने 40-41% हाँ जी ठीक है पर ओह वी तुसीं वेखो बड़ा वड्डा नंबर है कोई मेरे ख्याल च कोई 45 मिलियन या तकरीबन 45 करोड़ जिहड़े हैगे ने इहदे च लगे होए सारे इकोनॉमी साडी एग्रीकल्चर ते निर्भर हैगी बड़ी बड़ी वड्डी हाँ जी और 15.5% जिहड़ी हैगी है और GDP है इत्थे आ रही है जी। और तुहाडे जिहड़े किसान ने ओह हाले भी रोले पए ने उहनां नूं ते पुछो ना कि पीड़ कहिड़ी हैगी है इह जिहड़े आपां फार्म लॉज कढे ने इहदा तुसीं की समझदे हो हुण एक मिसाल मैं तुहानूं दिंदा मैं टैंक अरेंजमेंट तां हैगा ठीक है मैं टैंकां च काम कीता बदली हुंदी है ना हुण टैंकां विच वी जदों आपां शर्मना तों T-54 विच आ गए ते ओह टैंक दे बारे सारा कुछ सीखना पैंदा है किस तरह गनर जिहड़ा हैगा क्योंकि अक्सर टैंकां विच सब तो वड्डी गल जिहड़ी हैगी है कि टैंक हिले पहुंचे ते तुसीं गोला कढो और दुश्मन नूं मारो उहदे टैंक नूं मारो इहदे लई ट्रेनिंग चाहीदी है सानूं 6 महीने लग जांदे ने रेजिमेंट नूं पूरी तैयार करके और अखीर च आपां जांदे आ फील्ड फायरिंग ते ताकि गोला बारूद करके पूरी जीरोइंग करके अपने टैंकां नूं तैयार कर लईए 6 महीने हुण तुहाडे हैगे ने 70 करोड़ लोकी जिहड़े एक काम विच लगे हुए ने और तुसीं 41 दे नाल 3 फार्म लॉस कढ़ते ने कि हुण जी इह ही होएगा बाकी हुण तुसीं वेख लो किस तरह होणा इह नाजायज़ गल है और इह वी आख्या कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होएगी अच्छा जी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होएगी और आपां जिहड़े हैगे ने तुहाडे आड़ती उह आपां कढ देंगे कौन कढेगा आड़तियां नूं किसी जिहड़े हैगे ने कारपोरेट वाले उन्हूं पता है मेरे पिंड च किन्नियां दी जमीन हैगी है कौन की बोंदा है उन्हां नूं पता है और सिर्फ लोकल जिहड़ा है साडा आड़तियां उन्हूं पता है अखीर च ओह की करनगे उन्हां नूं ही जोड़ना है ओही विचोले बन जाणगे मुड़ के उन्होंने विचोले बनने यूसी इह सारी गल्लां कहण दीआं हुंदीआं ने इह सिर्फ जिहड़े बैठे ने दफ्तरां च और पूरा जिहड़ा हैगा अमरीका दा या वैस्ट दा जो भी उन्हां दा सिस्टम हैगा ओह लैके इत्थे छपा दिता ए नहीं वेख्या कि भाई थल्ले की हैगा इहदे च की इक तां दो आ रहे है वर्शन इक तां इह कि जिहड़े कारपोरेट हाउसिस ने जिन्हां च दो नां वड्डे लए जांदे ने एक WTO दा नां भी विचार है कि WTO दे जिहड़े ਉਹਦਾ ਪਾਰਟ ਨੇ ਉਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਫੈਕਟਰ ਹੈਗਾ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਦੇਖੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਤਕਰੀਬਨ 85% ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਮਾਲ ਤੇ ਮਾਰਜਨਲ ਫਾਰਮ ਠੀਕ ਹੈ
यह कारपोरेट हाउस उन्हां कोल जाएगा? उन्होंने तो जाना नहीं, उन्हां दा की मकसद हैगा? ये जड़े वड्डे वड्डे साइलोज बने ने, इन्हां नूं डायरेक्ट गवर्नमेंट देगी? जड़े आपां फिकी अपने एफ सी आई च गोदामा भर रहे हाँ, वह इन्हां दे गोदामा आपां सरकार भरेगी? पर वह चाहते ने कि हिंदुस्तान दे विच जड़ी कीमत हैगी है कणक दी, वह ज्यादा है निस्बत बार दी, बार घट है। हाँ जी जी, वह तो चाहते ने कि यह गिरे। और असली गल यह हैगी है कि जे तुसी यूएसए की स्टडी करो, 70 साल पहले जड़ी कीमत सीगी वह तकरीबन सीगी 1 टन की $250। हुण जाके ते आ गई, क्योंकि ऑन स्केल वड्डी स्केल ते काम होया। और यह जड़ी वड्डी कंपनियां ने उन्हां दा की मतलब है? वह जवाब देंदे ने शेयर होल्डर न्यू, ठीक है? शेयर होल्डर की कहंदे ने पैसा बनाओ पैसा बनाओ। हुण एक चीज जड़ी हैगी आपां समझ नहीं रहे, वह यह हैगी है कि सरकार जड़ी स्टेट की सरकार है और जड़े साडे किसान ने उन्होंने एक किस्म का जुड़िया हुआ संबंध हैगा। वह क्यों? हुण मैनू पुछो, जदों वाढ़ियां होंदियां ने ते दाने जांदे ने अपने मंडियां विच, मंडी च, हाँ जी, सरकार जड़ी हैगी है टू द लास्ट मैन लगे हुए ने कि यह जो वाढ़ी हुई है सारी हाँ सक्सेसफुल होवे। बड़ा बड़ा ऑपरेशन पंजाब, बहुत बड़ा ऑपरेशन होता है। पर क्यों? जे ना हुई उन्होंने तो कुर्सी तो ला देना। गल है कि नहीं ठीक? जे ठीक नहीं चली, जे अपने लोकां नूं उस दिन या 2-3 दिनां दे विच अपने पैसे नहीं वसूल नहीं मिले, नहीं मिले तो उन्हें हौली हौली ला देना अपनी कुर्सियां तो। हुण तुसीं मैनू दसो, जे कारपोरेट्स दे हाथे चली गई, हाँ जी, उन्हां नूं ला सकदे कुर्सियां तो? ठीक है, गल यूसी संबंध हैगा है, क्योंकि गवर्नमेंट जिहड़ी हैगी है उन्हूं काम करना पएगा। किसानां दा गुस्सा भी वह नहीं सह सकते। कि सरकार है तुसीं मैनूं दसो पंजाब दे विच जिहड़े कि किसानां दी जिहड़ी इच्छावां हैगियां ने, और खास वाढ़ी दे टाइम ते जे उन्हां दे दाणे पहुँचते ने और छेती दे तरीके दे नाल उन्हूं पैसे ना मिलन, कि चल सकती है? एक ये दसो कि तुसीं, मैं तो एडा वड्डी इस तरह की लहर जिहड़ी है वह पहली बारी, तुसीं कि पहला कदे इस तरह की एड्डी वड्डी लहर इस तरह की किसानां दी मूवमेंट देखी है कदे? बली जी, सच तो कहां मैं, जदों आपां छोटे हुंदे सीगे उदों वीडियो शीडियो तो हुंदा नहीं सीगा, पर हाँ अखबारां च फोटोआं निकलदियां सन कि किन्ने सारे भाषणां ते बैठे ने आजादी दे लई या उस तो बाद किसी अंदोलन दे लई। इहो जिहा अंदोलन जिहड़ा हैगा है वह किसी ने नहीं वेख्या, सिर्फ हुण आ के मिलिया सानू कि हर प्रांत ते जिहड़े हैगे ने ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ। ਹਾਂਜੀ, ਔਰ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਸਿੱਧੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪੀੜ ਉਹ ਪਛਾਣਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦਫ਼ਤਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ ਔਰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਪਲਾਨ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਕਿਸਾਨੀ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨੀ ਦੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਮੂਵਮੈਂਟ ਨੂੰ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਨੇ ਰੂਲਿੰਗ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਨੇ, ਕੁਛ ਹੋਰ ਵਿਰੋਧੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ, ਉਹ ਇਸ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਇਹਦੇ ਚ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਲੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਦਾ ਨਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਖਵਾਦੀ ਵਾਦੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆ ਕੇ
हजार है ने गल ठीक है कि नहीं है ठीक है कि नहीं ना उन्होंने दिल वेखे ने ना उन्होंने मेहमान नवाजी वेखी वेखी ना उन्हें वेख्या कि साढ़े जेडे है गुरु महाराज पहली पातशाही उन्होंने सानू जरा लंगर दिता है उन्होंने पता ही नहीं है कि यह जो लोग है ने, थोड़े जे अड है ने बाकिया को बड़ा वड्डा दिल है हुण कई बार लोग मैं कहते देखो इत्थे पहुंच गए ने इंजॉय कर रहे ने वो बूटा बूटा दे विच मसाज करा रहे ने मैं कहा जो कुछ भी है सिर्फ तुहाडे लई नहीं है यह सारे लई है वंड छको यह समझ आता है जब लोगों नूं पता नहीं उन्होंने तो यह लगता है कि पता नहीं पैसे कित्थों आ रहे ने लोगों ने ट्रैक्टर वेचे ने लोगों ने जमीन ते कर्जे ले ने सारा पंजाब रलिया होया इस इहदे विच और सरकार तो कोई हुक्म नहीं गया इसलिए मास मूवमेंट है थल्लेों चली है हर पिंड चो चली है बिल्कुल ठीक उन्होंने बस दोष लाना जी खालिस्तानी टेररिस्ट वगैरह एहो जे यह बिल्कुल गलत है यह बिल्कुल गलत है एक एक कल परसों मैं पढ़ रहा सी कि एडवाइजरी जारी हुई है जां किसी ने स्टेटमेंट दी सी ऑफिशियल ने कि जिहड़े साबका फौजी ने जदों इह रैलियां करदे ने जां इस तरह दी एक्टिविटी जांदे ने तां उह अपने जिहड़े स्टार जिहड़े बैज हैगे ने जां अवार्ड वी उह ना लाउण वर्तन इस बारे तुहाडा की ख्याल है देखो उह एडवाइजरी जिहड़ी हैगी इह सही है क्योंकि रेगुलेशन जिहड़े हैगे ने उह पक्के ने उत्थे लिखे कदों कदों तुसी यह सब कुछ कर सकते हो फर्ज करो मैं जाना चाहता डिप्टी कमिश्नर साहब दे सामने हुक्म दे लागू मैं अपना पूरा जड़ा पुराना यूनिफॉर्म सीगा मेडल्स दे ला के मैं पा के जा सकना जी ठीक है ठीक है सो इस तरह तरीके दे नाल उन्होंने सारा दस्या होया क्योंकि जे तुसी एवें ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਲਟਕਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਉਹ ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁਰਸਕਾਰ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਨੇ ਮੈਡਲ ਮਿਲੇ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਸਹਿਮਤ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸ਼ਾਨ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਆਏ ਡਰੈਸ ਤੁਹਾਡਾ ਠੀਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹੀ ਤਾਂ ਫੌਜੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਿੰਡ ਕਿਹੜਾ ਜੱਦੀ ਪਿੰਡ ਕਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵੈਸੇ ਜੀ ਸਾਡਾ ਪਿੰਡ ਹੈਗਾ ਦਿਆਲਗੜ ਉਹ ਬਟਾਲੇ ਤੋਂ 3 ਮੀਲ ਲੱਗੇ ਆ ਅੱਛਾ ਜੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵਾਰਿਸ ਸੀਗੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸੀਗੀ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲੇ ਚ ਉਹਦੇ ਵਟਾਵੇ ਚ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆ ਸੀਗਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਹੈਗਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲੇ ਤੋਂ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਪਰਿਵਾਰ ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਮਜੀਠੀ ਹੈਗੇ ਆ ਉੱਥੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਬਾਗ ਸੀਗਾ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਸੀ ਅੱਛਾ ਗੁਜਰਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਪੁਰਾਣੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਫੈਮਿਲੀ ਸੀਗੀ ਉਹ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀਗੀ ਅੱਛਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਜਰਨੈਲ ਸੀਗੇ ਜਰਨਲ ਮਹਿਤਾਬ ਸਿੰਘ ਜਰਨਲ ਗੁਰਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਕਰਨਲ ਮਿਤ ਸਿੰਘ ਇਹ ਲੜੇ ਸਨ ਗੋਰਿਆਂ ਖਿਲਾਫ ਅੱਛਾ ਮੁੱਧ ਲੜਾਈ ਉਹ ਜਰਨਲ ਮਹਿਤਾਬ ਸਿੰਘ ਨੇ ਲੜੀ ਸੀ ਫਿਰੋਜ਼ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸੁਬਰਾਓ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹਾਂਜੀ ਅੱਛਾ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਵਿਰਾਸਤ ਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਰਾਸਤ ਚ ਮਿਲੀ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਫੌਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੇਵਾ ਹੈਗੀ ਹਾਂਜੀ ਬੱਲੀ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਦੇ ਫੜ ਲੈਂਦਾ ਕਦੇ ਤਲਵਾਰ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਲਵਾਰ ਚੁੱਕਤੀ ਹੁਣ ਬੰਦੂਕ ਚੱਕ ਲਈ ਹਾਂਜੀ ਸਾਡੇ ਨਸਾਂ ਚ ਸਾਡੇ ਲਹੂ ਵਿੱਚ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਕੋਟ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸੁਣਾਈ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜੇ ਜੇ ਆਪ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਜੇ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨੋਟਸ ਪਏ ਨੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੁਣਾਓ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਨਵਾਂ ਰੂਪ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਇਹ ਹਾਂਜੀ ਵੱਖਰਾ ਰੂਪ ਹੈ ਕਬਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲੋ ਬੁੱਲਿਆ ਬੜਾ ਆਰਾਮ ਕਰ ਲਿਆ ਵੇ ਵਾਹ ਲੱਖਾਂ
ते चला कलम लोड़ तेरी आई हो रे। चल बुलिया अन्ने वेखिए जिना औरंगजेबां दी मंजिलां जुत्तियां हेठ कुचलियां ओही बन गए ने औरंगजेबां। बुढ़े गबरू ओना अड्डी थले जिमीदारी वेचन चले ने जमीन बचाउन आपा बैठे हथकड़िया ले ओ खलोते ने। कहंदे सी सानू जिमीदार हुन मुजायरे बनाउन आए ने। पंजाबियां दी इज्जत ए की जानन जिन्ना सैकड़ों सीस लुआए ने। खड़ जाओ सारे फौलाद वांग डांगा नाल बुछारा ठंडे पानी दिया। साडा जवाब सत श्री अकाल। हिंदुस्तान लई कीतियां कुर्बानियां गुरु साडे हिंदुआं दे रखवार। मंग सिर्फ हक अपना मिलिया सानू बेसुन अत्याचार। वेख ले तेरे अन्या वेख ले तेरे अन्या नू बुलिया मजहब दे जम दे औरंगजेबां। हर मजहब दे जम दे औरंगजेबां। अखां खुलियां ना ओ दींदियां तिखे कन ना ओ सुंदियां इन्हां दे कान खोलो बुलिया। वाह वाह खोलो कान खोलो बुलिया रब इन्हां दे नेत्र खोलन पुश्तां दी एह चीख सुनन। अच्छा दार दी मिट्टी ना ओ खोन। दस सुन बुलिया करिए की दस सुन बुलिया करिए की जुलम किवें रोकिया जाए। बड़े आपा हथ जोड़े ने जालिमां तो हुन वाहेगुरु ही बचाए। बहुत खूब जी बड़ी थोड़ियां जिहड़ियां भावनावां ने बड़ियां फोर्सफुल ने जज्बाती भी करन वालियां ने ते बहुत मेहरबानी। बहुत सारे होर पक्ष ने जिन्हां दे थोड़े रोल बारे होर बारे वह आपां किसे फिर किसी मौके गल करांगे। ते तुसी साडे नाल बाबूशाही टाइम्स च आ के साडे दर्शकां नाल अपने विचार शेयर किते सांझे किते ते इस बारे मैं बहुत शुक्रगुजार हाँ थोड़ा। ते तुसी भी दर्शको साडे नाल जुड़े रहो बाबूशाही टाइम्स नू देखो सबसक्राइब करो बैल बटन दबो ते साडे नाल जुड़े रहो। बाबूशाही पेज फेसबुक पेज ते भी तुसी ये जी सा टॉक है गलबात यूट्यूब ते भी देखोगे ते फेसबुक पेज ते भी देखोगे ते नाल ही साडे एप्स भी डाउनलोड करो ताकि तुसी दुनिया भर की खास कर इस खिते की जड़ी है पंजाब की जड़ी मिंट मिंट की जड़ी खबरसार है उहदे नाल जुड़े रहो। बहुत मेहरबानी शुक्रिया जी। मेहरबानी बली जी थैंक यू सो मच।